हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आरआरबी एनटीपीसी 2019 का सीबीटी 2 का आंसर की ऑलरेडी वेबसाइट पे आ चुका है बहुत सारे कैंडिडेट ने, और आप सब ने शायद इसका मिलान भी कर लिया होगा कितना आपका स्कोर हो रहा है। तो दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस का अब जो थर्ड स्टेज है वो आपका है एप्टीट्यूड टेस्ट या फिर टाइपिंग टेस्ट। तो जिनका जिस पोस्ट में टाइपिंग टेस्ट था तो उन सभी लोगों को टाइपिंग देना होगा, लेकिन कुछ ऐसे कैटेगरीज है जहां पर टाइपिंग टेस्ट से आपको छूट मिलेगी, एग्जाम्पशन मिलेगा। तो चलिए आज इन्हीं चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में, ताकि सिलेक्शन प्रोसेस में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये दोस्तों आरआरबी एनटीपीसी 2019 का नोटिफिकेशन है, और दोस्तों ये आपका पेज नंबर 22 है नोटिफिकेशन का। तो दोस्तों यहाँ देखिए, टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड सारी जानकारी यहाँ पर लिख दी गई है, किन किन पोस्ट में टाइपिंग टेस्ट होने वाला है और किन किन लोगों को टाइपिंग टेस्ट से एग्जाम्पशन होने वाला है, यानी छूट मिलने वाली है। तो उसके लिए क्या परफॉर्मा करना पड़ेगा, क्या कोई और सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना पड़ेगा, कहीं अपलोड करना पड़ेगा, तो पूरी जानकारी दोस्तों आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, यहाँ देखिए, टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट एंड जूनियर टाइम कीपर। टाइपिंग स्किल टेस्ट ऑफ क्वालिफाइंग नेचर, marks obtained in typing test shall not be added for merit making। तो दोस्तों यहाँ बता रहा है कि ये जो सारे पोस्ट है इनको टाइपिंग टेस्ट देना होगा, और ये आपका जस्ट क्वालिफाइंग के होगा। इसका जो मार्क्स है दोस्तों वो आपके रिजल्ट में ऐड नहीं होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये आपको क्वालिफाइंग है, जो आपका मिनिमम क्राइटेरिया जैसे 30 वर्ड आपका है इंग्लिश में और 25 वर्ड है हिंदी में, तो ये क्राइटेरिया अगर आप फुलफिल कर लेते हो, वहाँ पर लिख लेते हो, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आगे के प्रोसेस में आप चले जाओगे, ठीक है। चलिए अब सूचना में आगे बढ़ते हैं। शैल बी कंडक्टेड फॉर विच द नंबर ऑफ कैंडिडेट इक्वल टू 8 times द नंबर ऑफ वैकेंसीज फॉर ईच ऑफ द कम्युनिटी शैल बी कॉल्ड फॉर। तो दोस्तों यहाँ बता रहा है कि CBT 2 में टोटल जो जितनी वैकेंसीज है उसका 8 गुना अब यहाँ पर भेजा जाएगा टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है। द कैंडिडेट शुड बी एबल टू टाइप 30 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश और 25 वर्ड इन हिंदी और पर्सनल कंप्यूटर ओनली। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि अगर आप हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हो या इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हो तो इसकी कोई बाध्यता नहीं है, लेकिन यहाँ पर शर्त है कि इंग्लिश में आपको 30 वर्ड पर मिनट लिखना आना चाहिए, टाइप करना आना चाहिए, और हिंदी में अगर टाइपिंग करते हो तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा छूट दिया जाएगा, जो कि आपका है कि 25 शब्द प्रति मिनट आपको वहाँ पर टाइप करना होगा। कहाँ पर? तो पर्सनल कंप्यूटर यानी PC में, टाइपराइटर पे नहीं। इस चीज़ को अच्छा से क्लियर कर लीजिए, ठीक है। विदाउट एडिटिंग टूल एंड स्पेल चेक फैसिलिटी। तो दोस्तों यहाँ बता रहा है कि आपका टाइपिंग में अगर गलत हो जाता है तो वो गलत ही हो जाएगा, एडिटिंग करने की वहाँ फैसिलिटी नहीं रहेगी और ना ही स्पेलिंग चेक करने की फैसिलिटी आपको वहाँ पर मिलेगी। फॉर गाइडलाइंस ऑफ दोज हु अपेयर फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट इन हिंदी, कृति देव एंड मंगल फॉन्ट शैल बी मेड अवेलेबल फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट ऑन पर्सनल कंप्यूटर। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि टाइपिंग जो आप हिंदी में करते हो तो वहाँ पर जो फॉन्ट है उसका नाम है कृति देव और मंगल, तो ये 2 फॉन्ट आपको वहाँ पर दिए जाएंगे और इसी में आपको टाइपिंग करना होगा। एग्जाम्पशन इन टाइपिंग स्किल टेस्ट में बी एक्सटेंडेड टू द कैंडिडेट्स हु आर परमानेंटली डिसेबल्ड ड्यू टू ब्लाइंडनेस, लो विजन, सेरेब्रल पाल्सी एंड लोकोमोटर डिसेबिलिटी विथ नॉट लेस देन 40% परमानेंट डिसेबिलिटी। तो दोस्तों यहाँ बता रहा है कि कुछ ऐसे कैंडिडेट जो दिव्यांग है, जो ब्लाइंड है यानी अंधे हैं, या फिर कम देखते हैं, या फिर सेरेब्रल पाल्सी से ग्रसित है, या फिर लोकोमोटर डिसेबिलिटी जिनका हड्डियों में प्रॉब्लम है और उसका 40% मिनिमम अगर है तो उनको टाइपिंग टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सूचना में आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर सच एलिजिबल PWD कैंडिडेट हैव टू अपलोड ए स्कैन्ड कॉपी ऑफ
typing skill test exemption certificate issued by competent medical board in the website of respective RRBs before conduct of typing skill test in the format as Annexure 5E. The merit will be drawn only for the candidate qualified in TST or TST exempted PWD candidates. तो दोस्तों यहाँ बताया रहा है कि आपको क्या करना होगा कि अगर आप टाइपिंग टेस्ट नहीं देना चाहते हो, अगर आप उस कैटेगरी से बिलोंग करते हो जहाँ पर टाइपिंग टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो दोस्तों यहाँ पर एक एनेक्चर मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर में। तो एनेक्चर एक फॉर्म है, तो वो फॉर्म को आपको प्रिंट आउट लेकर और डॉक्टर से आपको साइन मोहर कराना पड़ेगा और डॉक्टर उसमें ये सत्यापित करेंगे कि आप लिखने में या फिर टाइपिंग करने में सक्षम नहीं हो। ठीक है, तो चलिए आपको वो फॉर्म भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये नोटिफिकेशन का हिस्सा है एनेक्चर 5E। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका ये फॉर्म है, ये दोस्तों आपका नोटिफिकेशन का ही एक हिस्सा है। तो एनेक्चर 5E इस फॉर्म को आपको भरना। देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन भी है कि सर्टिफिकेट फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन फॉर पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर जो आपका दिव्यांगता मेडिकल सर्टिफिकेट आपका है, तो सर्टिफिकेट नंबर और सारा डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करना है। ठीक है, और उसके बाद आपको फ़ोटो यहाँ पर करना है, चिपकाना है और साइन करना है। और उसके बाद देख सकते हो कि जो यहाँ पर जानकारी देने की ज़रूरत है, तो सारा कुछ जानकारी आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। और उसके बाद मेडिकल सुपरिटेंडेंट हेड ऑफ द हॉस्पिटल साइन मोहर करेंगे अपना, ये डॉक्टर यहाँ पर करेंगे, टोटल 3 डॉक्टर करेंगे। उसके बाद CMO करेंगे, तो टोटल 4 डॉक्टर यहाँ पर आपको साइन मोहर करेंगे। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये आपका फॉर्म है, इसको दोस्तों आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसके कुछ दिन पहले एक सूचना आएगी। इसकी सूचना आपको चैनल पे दे दी जाएगी ऑलरेडी। ठीक है, तो जैसे ही सूचना आएगी आपको अपने RRB में जाना है और एक लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो लिंक पे क्लिक जैसे कीजिएगा, आपको अपना रोल नंबर एंटर करना होगा और पासवर्ड एज ए डेट ऑफ बर्थ, और उसके बाद वहाँ पर अपलोड करने का ऑप्शन रहेगा। तो जो भी एग्जेम्प्टेड है तो वहाँ पर आप लोग इस फॉर्मेट को रेडी करके रखिए। अगर आप जान रहे हो कि मेरा CBT 2 क्लियर हो चुका है या फिर हो जाएगा, तो आप इस सर्टिफिकेट को आप रेडी करके रखिए। ठीक है, किसी भी वक्त सूचना आ सकती है और आपको ये वेबसाइट में अपलोड करना होगा। अगर आप अपलोड नहीं करते हो तो आपको एग्जामिनेशन नहीं मिलेगा, आपको टाइपिंग टेस्ट देना ही पड़ेगा, तभी आप आगे प्रोसेस में जाओगे, अन्यथा आप रिजेक्ट हो जाओगे। ठीक है दोस्तों, इससे जुड़ी अगर कोई भी आपकी क्वेरीज है, कोई भी क्वेश्चन है, आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। सो फ्रेंड्स, ये एक छोटी सी सूचना थी जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है RRB NTPC अभ्यर्थियों के लिए। मिलते हैं अगली सूचना में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।